अस्सलाम वालेकुम। मेरे सामने गिरी का 2 टन का एसी मौजूद है जिसके डिस्प्ले के ऊपर E8 का एरर कोड शो हो रहा था। अच्छा, E8 का मतलब ये होता है कि आपकी इंडोर की जो फ़ैन मोटर है कैसे टाइप में वो फ़ैन मोटर फॉल्टी है। अच्छा, मेरे केस में तारें वगैरह कटी हुई थी, चूहे ने काफ़ी ज़्यादा तारें इसकी डैमेज कर दी थी जो आप देख सकते हैं। तो मैंने सारी तारें वगैरह जोड़ी, इसने सेंसर वगैरह भी कट कर दिए थे, काफ़ी और भी चीज़ें थी जो इसने कट कर दिया था, सब चीज़ें तारें वगैरह मैंने जोड़ी। अच्छा, इसने प्लस पॉइंट ये किया कि मेरी जो ड्रेन लाइन है इसने उसको भी कुतर दिया, जिसकी वजह से ड्रेन लाइन भी मेरी ख़राब हो गई। तो मैंने इसको रिपेयर वगैरह किया, इपॉक्सी लगाकर काफ़ी कुछ लगाकर इसको सेट किया। सेट करने के बाद जो है हमने इसको लगाया। तो भाई चूहे भी वही तार काटते हैं जिसके काटने से एसी प्रॉपर बंद हो जाए। खैर, E8 का मतलब मोटर।